200 गैस सिलेंडरों में धमाके का लाइव सीसीटीवी। रात के सन्नाटे में 10 km तक गूंजी आवाज। जयपुर अजमेर हाईवे पर खौफनाक मंजर। एलपीजी सिलेंडर ट्रक ब्लास्ट। जयपुर अजमेर हाईवे पर एलपीजी सिलेंडरों से भरा एक ट्रक पीछे से आ रहे तेज रफ्तार ट्रेलर से टकरा गया, जिसके बाद करीब 3 घंटे तक धमाकों का तांडव चलता रहा। इन धमाकों की आवाज 10 किलोमीटर दूर तक गूंजी। एडवर्टीजमेंट। जयपुर अजमेर हाईवे मंगलवार रात जिंदा लपटों का मैदान बन गया और इसका पूरा मंजर सीसीटीवी कैमरे में कैद हो गया। दूदू के पास सांवरदा इलाके में हुए इस हादसे का सीसीटीवी फुटेज अब सामने आया है, जिसमें कुछ ही सेकंड में पूरा ट्रक आग के गोले में बदलता दिखाई दे रहा है। यही नहीं, ट्रक में रखे गैस सिलेंडरों में इस कदर विस्फोट हुआ कि आसपास के होटलों में अफरा तफरी मच गई। दरअसल एलपीजी सिलेंडरों से भरा ट्रक सड़क किनारे अवैध कट से मुड़ने की कोशिश कर रहा है, तभी पीछे से आ रहा तेज रफ्तार ट्रेलर उसे जोरदार टक्कर मारता है। टक्कर के साथ ही जोरदार धमाका होता है, फिर पूरा ट्रक आग की लपटों में घिर जाता है। इसके बाद शुरू होता है सिलेंडरों के फटने का सिलसिला, जो सीसीटीवी में एक एक कर जलते और फटते नजर आते हैं। रात के सन्नाटे में करीब 200 सिलेंडरों के धमाके, जिनकी आवाजें 10 किलोमीटर दूर तक गूंजी। यही नहीं, आसपास के खेत और होटलों में ब्लास्ट हुए सिलेंडर के सिर्फ परखच्चे ही नहीं, बल्कि सिलेंडर के सिलेंडर उछलकर आ गिरे। फुटेज में दिखाई दे रहा है कैसे सड़क के दोनों तरफ लोग जान बचाने को भाग रहे हैं और आसपास के होटल आग की लाल रोशनी में डूब जाते हैं। करीब 3 घंटे तक धमाकों का तांडव